प्लीज सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बगल में बेल भी दबाएं मेरे साथ जुड़े रहने के लिए। नमस्ते, सत श्री अकाल, केम छो। माय नेम इज़ नलिनी एंड वेलकम टू माय किचन। आज हम बनाने जा रहे हैं चौराई का साग। ये बहुत कम समय के लिए आता है मार्केट में, लेकिन ये फुल ऑफ फाइबर होता है, वाइटामिन्स होते हैं प्रचुर मात्रा में। बनाना भी बहुत आसान है, 5 से 7 मिनट के अंदर ये साग बनके तैयार हो जाता है। ये पालक से जो शेप और साइज़ होता है थोड़ा छोटा होता है, हल्का मरून कलर होता है। तो देखते हैं ये कैसे मैंने बनाया। ये है चौराई का साग और ये बहुत हेल्दी होता है। खून की कमी है आपकी बॉडी में तो इसको पूरा करता है। इसको अगर आप खाते हैं तो आप बहुत स्वस्थ रहेंगे। मैंने लिया है यहाँ चौराई, इसको चौलाई भी बोलते हैं, 1 किलो, और इसको इस तरीके से बारीक बारीक काट लिया है। और हमने लिया है 2 आलू मध्यम आकारी और इस तरीके से काट लिया है डाइसेस में। और मैं ये बताना चाहती हूँ कि आप चाहें तो आलू को स्किप भी कर सकते हैं, सिर्फ चौराई का साग भी बना सकते हैं। मसाले में चाहिए हमें 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच हल्दी, लहसुन लिया है 8 से 9 कलियाँ और इसको काट लेंगे छोटे छोटे हिस्सों में। और लहसुन इसमें ज़रूर पड़ता है क्योंकि थोड़ा सा ये पेट के लिए हैवी होता है, तो ये डाइजेस्टिव होता है लहसुन, तो इसको ज़रूर डालें। हींग लिया है 1 चुटकी। लाल मिर्च का तड़का देते हैं जनरली। लाल मिर्च मैंने लिया है 4, आप इसकी जगह हरी मिर्च भी ले सकते हैं। नमक लें स्वाद अनुसार। एक पैन लेंगे, आप चाहें तो इसको लोहे की कढ़ाई में भी बना सकते हैं। लोहे की कढ़ाई में भी इसका टेस्ट तो इन्हेंस होता ही है, इसकी पौष्टिकता भी दुगनी हो जाती है। इसमें मैंने लिया है 1.5 चम्मच मस्टर्ड ऑयल। तेल जब गर्म हो जाए तो उसमें डालें जीरा, उसके बाद डालेंगे इसमें लाल मिर्च, खड़ी लाल मिर्च, और उसके बाद ही हम डालेंगे लहसुन। इस तरीके से इसको देंगे एक मिक्स और इस स्टेज पे हम डालेंगे हींग। कुछ सेकंड्स के बाद या हाफ मिनट के बाद इसमें हम डालेंगे, जब तक ये लहसुन जो है हमारा थोड़ा सा सौटे ना हो जाए, इसमें डालेंगे हल्दी। तेल में ही डालेंगे और इसको भी करेंगे मिक्स। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे आलू। आलू को मिक्स करेंगे। आलू को तकरीबन 1 मिनट तक ऐसे ही भून लेंगे, थोड़ा सा हल्का पका लेंगे क्योंकि चौराई को पकने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे ये चौराई का साग। ये देखने में अभी ज़्यादा लग रहा है, लेकिन कुक होने के बाद थोड़ी देर के बाद ये बिल्कुल से कम हो जाएगा, थोड़ा पचक जाएगा कुक होगा तो। इसको मिक्स करेंगे। इतनी देर मैंने ऐसे ही छोड़ दिया तो ये देखिए ये कम होने लगा और अभी और पचकेगा। अभी क्या करेंगे, इसमें नमक डालेंगे, लेकिन ध्यान रखें किसी भी साग में नमक होता है ऑलरेडी, तो हम इसमें नमक डालेंगे थोड़ा कम। और इसके बाद ढक करके इसको पकाएंगे 3 से 4 मिनट। उसके बाद इसको हम चला के देखेंगे कि ये पक गया है कि नहीं, और चलाने के बाद हम क्या करेंगे, इसको ढक देंगे। हीट हम मीडियम टू लो ही रखेंगे। और ये देखिए काफ़ी हद तक ये पक गया है। अब इसको हम क्या करेंगे, खोल करके ही 1 मिनट पकाएंगे। इसमें बताती हूँ कि आप कैसे ये जान पाएंगे कि ये पक गया है। इसका कोई भी आलू आप इस तरीके से दबाएंगे तो ये देखिए कट गया, तो कटने का मतलब है कि आलू पक चुका है और सब्जी भी हमारी बन चुकी है। और इसको हम तेज़ आंच पे 1 मिनट के लिए इस तरीके से चला लेंगे और ये हमारी सब्जी बिल्कुल पक गई है क्योंकि आलू बिल्कुल भी देखिए पक चुका है। बस गैस को ऑफ करेंगे और इसको सर्व करेंगे। तो आपने देखा मैंने ये साग कितनी आसानी से बनाया। इसमें बहुत सारे मसाले नहीं पड़ते, सादा बनता है और बहुत टेस्टी होता है। बच्चों को ज़रूर खिलाएं, बड़ों को भी खिलाएं और हेल्दी रहें, स्वस्थ खाएं। और अपना फीडबैक नीचे कमेंट सेक्शन में भेजें, मैं ज़रूर आपके फीडबैक का इंतज़ार करूँगी। अभी के लिए आपकी नलिनी इजाज़त चाहती है। नमस्कार। प्लीज़ सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बगल में बेल भी दबाएं मेरे साथ जुड़े रहने के लिए।